अगर आप भी ऐसी आवाज़ों से परेशान हैं, आपका भी कोई फैमिली मेम्बर स्नोर करता है, खर्राटे लेता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग स्लीप हो जाती है, और आपको अगर खर्राटे आते हैं, स्नोर करते हैं, जिसकी वजह से आपकी फैमिली काफ़ी डिस्टर्ब रहती है और आपको नेज़ल पॉलिप रहा है और एट्रोफिक राइनाइटिस के सिम्टम्स काफ़ी ज़्यादा आपके प्रोमिनेंट रहे हैं, खर्राटे काफ़ी पुराने हो गए हैं और काफ़ी दवाइयों के बावजूद ही आपके ठीक नहीं हो रहे हैं, तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको एक दवा बताता हूँ, लेमना माइनर 6 पोटेंसी में 3 महीने तक रेगुलर लीजिए। 4 ड्रॉप दिन में 3 से 4 बार लीजिए, आपको आराम बहुत अच्छा मिलेगा।